just like that in the life, in your life's journey. Make sure you're not carrying unnecessary emotional baggage. आप पास्ट को अपने साथ कैरी कर रहे हो, अपनी जर्नी की कैसे कंफर्टेबल होगी सारा टाइम वही सोचकर। So ma'am, I had these issues about loneliness and anxiety, and my German batch ended a week ago. So because of which, ma'am, I'm able to talk to people when I have some work. I'm able to talk to people when I want some knowledge or information. But otherwise, making friends and networking, I'm not good at it. I don't know how to do that. And that thing makes me feel a bit afraid, anxious, most of the times. So. Okay. As much as you like to think that we all got it sorted, many of us have to experience it. We learn from it. We cannot... बचपन से पैदा नहीं होके सीखते हैं कि कैसे हम फ्रेंड्स बनाएंगे, हम कैसे नेटवर्क करेंगे। ये सब हमको सीखना पड़ता है, हमें प्रैक्टिस करना पड़ता है। जब तक तुम प्रैक्टिस नहीं करोगे, ऐसा नहीं कि कोई दुकान है तुम जाके अपने दोस्त खरीद सकते हो या ऐसे कंपैटिबिलिटी देख सकते हो। इट्स ट्रायल एंड एरर, यू विल हैव टू कम आउट ऑफ योर कम्फर्ट जोन, देयर इज नो अदर वे देन दैट। हम सब, जैसे आपको, हमको, आपको लगता है हम जो एक्सट्रोवर्ट्स हैं ऐसे फ्रेंड्स बनाते हैं, ऐसा नहीं है। हम सबको एफर्ट करना पड़ता है, मेनी ऑफ द फ्रेंडशिप्स डोंट वर्क। सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यू हैव टू नो कि तुम मार्स से नहीं आए, मैं सैटर्न से नहीं हूँ, हम सब ह्यूमन बीइंग्स हैं। आई थिंक मोस्ट ऑफ यू ऑल हैव दिस थिंग दैट समवन इज बेटर देन यू, दैट्स व्हाई यू हैव सो मच हेजिटेशन टू गो एंड रीच आउट। इट्स ओके टू फील लाइक लिटिल बिट हेजिटेशन, बट वेन इट अफेक्ट्स योर self-esteem and you think that no, I'm not capable or I'm not good enough, that's where the problem comes. So pehle to ye janiye ki hum sab human beings hain, hum sab mein flaws hain, we all are alike in quite a few ways. So you have to make sure ki aap apne aap ko alag mat samjho ki aap mein koi kharabi hai aur aap nahi bana sakte. Aap bhi dost bana sakte ho. Dost banane ke liye I don't think you need to be Einstein or some big shot. I think if you are at the core of your heart, you're a good human being and you care. Friendship mein sabse zyada wahi hota hai ki you can support your friends. You can, and of course you have to have some knowledge to make conversation. And if you're not comfortable with speaking, I would recommend you to go take up some public speaking classes. Main apne 10 saal ke bacche ko bhi sikha rahi hu, because I think that is one of the most important skills to have, to be able to speak when we are put in a spot. And public speaking classes do that. They get you out of your comfort zone and you have to talk on a topic impromptu. So that would be a good lesson for you and a good starting ground. And rahi baat aapko dost banane ki, aap hamare Discord mein aaiye. Wahan pe every other day VC hota hai, jahan pe hum, jo aap jaise bacche hain jo hesitate karte hain, hum unke saath baat karte hain. Hum aapko baat karne ke liye ek ground de rahe hain to practice. If you don't practice, you will never get it perfect. Even socializing is a skill. The more you do it, the better you get it. One more thing, ma'am. It's a bit difficult to trust people. Basically, I'm able to have pep talks and all, but it's difficult to have long-term friends and trust people with the emotions, ma'am. Us cheez mein, I don't know mujhe kyun problem aati hai, and... Okay. I think you are mistaking friendship with... एक बात याद रखना, हर रिलेशनशिप की एक्सपायरी डेट होती है, या तो रिलेशनशिप एक्सपायर हो जाता है या तो बंदा एक्सपायर हो जाता है। इतना एक्सपेक्टेशन दोस्तों से मत रखो। तुमको क्या लगता है कि सारे जिंदगी को तुम्हारा साथ निभाएंगे, तुम्हारी फैमिली साथ निभा ले, वो ही बहुत बड़ी बात है, ठीक है? सो डोंट एक्सपेक्ट आउट ऑफ द फ्रेंड्स दैट यू आर मेकिंग। एक्सेप्ट दैट हु इज टेलिंग यू टू टेल योर सीक्रेट्स राइट अवे, टेक योर टाइम टू गेट टू नो अ पर्सन, एंड डू यू नो एट द एंड ऑफ आवर लाइफ मे बी we'll make maybe one or two friends which are really great friends who support us through thick and thin. Bahut mushkil se aise dost milte hain, aise nahi karke chutki baja ke aapko mil jayenge. So first and foremost, why do you feel the need that you need to share everything? Friendship kya sirf apne secrets bolne ke liye thodi hoti? If you can't keep your secret, why do you think somebody else will? So be careful, you trust.
दैट्स ओके, दैट वी ऑल डू. व्हाट डू यू थिंक, व्हेन वी मेक फ्रेंड्स जाके पूरा अपना ओपन बुक थोड़ी होते हो, तुमको जरूरी नहीं. एंड इट्स अ ट्रायल एंड एरर, देर आर नो गारंटीज ऑफ एनी रिलेशनशिप, चाहे वो फ्रेंडशिप हो, चाहे एक टीचर स्टूडेंट का, कोई कहीं भी इट कैन कॉज फ्रिक्शन. सो यू हैव टू बी रेडी फॉर द रेपरकशंस व्हेन यू मेक फ्रेंड्स. इट्स नॉट नेसेसरी उनका स्टेशन आ जाएगा, वो उतर जाएंगे, नए दोस्त आएंगे, नए जर्नी पे कोई आपको नया मिल जाएगा, पर आप बनाना ही नहीं चाहते. पहले से आपने माइंड मेकअप कर लिया कि आई एम गोइंग टू नॉट ट्रस्ट देम, जस्ट बिकम फ्रेंड्स. व्हाई कांट यू इवन हैव लाइक सिंपल सोशलाइजिंग, प्ले अ गेम? व्हाई डू यू फील द नीड कि तुमको हर चीज, अभी काउंसलर भी आप हमारे पास आके बात कीजिए, या तो एनोनिमसली डिस्कॉर्ड पे बात कीजिए, अगर से आपको लगता है कि आपका मन की बात आपको किसी को कहना है, यू कैन नॉट ट्रस्ट, वहां पे तो फर्क ही नहीं पड़ता, राइट? सो बी केयरफुल व्हाट यू आर डूइंग. आई थिंक यू आर जस्ट अज्यूमिंग द वर्स्ट. इफ यू आर सो नेगेटिव, यू नेवर मेक फ्रेंड्स एनी विच वेज, बिकॉज इट विल शो इन हाउ यू रिएक्ट टू देम. थोड़ा पॉजिटिविटी लाइए. देयर वाज अ सर्टेन इवेंट, आल्सो अ फेलियर, व्हेन आई वाजंट एबल टू गेट द सब्जेक्ट्स इन 10th क्लास व्हेन आई वांटेड टू. And I was segregated into a little bad sections of my school, and it has begun since then. But what has that got? So your teacher segregated you, right? Because you didn't. No, ma'am. The you know basic things that aggregates and all. So I got segregated into a little bad kind of people, and I was bullied when I was young. Like a lot. So I was targeted by people. So sometimes I ignored, sometimes I fought back or whatsoever. But ma'am, that's since then I'm not able to trust people. Since then I'm not able to really open up and make friends. Okay. Acha, ye पांचों उंगलियां सेम है? नहीं मैम. नहीं ना? तो आपके साथ जो स्कूल में, कितने साल पहले की बात है? मैम 2 years पहले की बात है, 2 to 3 years. Okay, so yes, it happened. You can't go change it, but you have a choice right now. Since every human being is different, not necessary everybody is going to do that with you. And now you have more grown up. आपको अगर से you want to stand up for yourself. बुलीज तब आपको बुली करते हैं जब आप उनको करने देते हो. दैट्स द ट्रूथ. क्योंकि उनको पता होता है दे आर गोइंग टू गेट अवे विद इट. तो स्पीक अप फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट. डोंट लेट पीपल टेक एडवांटेज ऑफ योर काइंडनेस और योर नाइसनेस, बिकॉज आफ्टर सम टाइम वो नाइसनेस नहीं होता, देन वी आर जस्ट पीपल आर वॉकिंग ऑल ओवर अस. सो नो द डिफरेंस बिटवीन बींग नाइस एंड नॉट हैविंग योर सेल्फ रिस्पेक्ट इंटैक्ट. रही बात आपकी अभी की, आपने अगर से ऑलरेडी नेगेटिविटी पाल रखी है तो ना मैं ना कोई चेंज कर सकता है. यू विल हैव टू, इफ यू वांट टू मेक फ्रेंड्स, यू विल हैव टू गो आउट देयर, गेट आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन, गिव इट अ शॉट, ट्राई इट, डजंट वर्क ट्राई अगेन, डजंट वर्क ट्राई अगेन. इट हैपेंस विद ऑल ऑफ अस. यू आर नॉट समवन स्पेशल. और व्हाट डू यू थिंक, यू आर द ओनली वन हुज बुलीड? ऑलमोस्ट एवरीबॉडी हियर आइदर दे हैव बीन सेक्सुअली हरास्ड और दे हैव बीन बुलीड. So we have to get over it. वो बचपन में होता है, कुछ लोग ऐसा करते हैं, but we have a choice not to live, carry that baggage. मैंने कहा जब ट्रेन जर्नी में जाते हो बैगेज कहाँ रखते हो? मैम ऑन द टॉप. हाँ, कभी सर पे नहीं रखते और शोल्डर पे नहीं, राइट? जर्नी अनकम्फर्टेबल हो जाएगी, जस्ट लाइक दैट इन द लाइफ, इन योर लाइफ जर्नी. मेक श्योर यू आर नॉट कैरिंग अननेसेसरी इमोशनल बैगेज. आप पास्ट को अपने साथ कैरी कर रहे हो, अपनी जर्नी कैसे कंफर्टेबल होगी सारा टाइम वही सोचकर. कीप इट डाउन फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट. और जब हम समोसा कचौरी कुछ भी खाते हैं, हम ट्रैश थ्रो कर देते हैं, राइट? वी डोंट कीप इट बिकॉज इट विल स्टिंक. सो व्हेनेवर नेक्स्ट स्टेशन आता है, हम फेंक देते हैं कचरा. आप तो कचरा फेंकने को रेडी ही नहीं हो, अपने साथ कैरी कर रहे हो. एंड वो बुलीज कब से वो स्टेशन छोड़ के चले गए? आपने अगर से ट्रेन स्टेज दरवाजे पे, ट्रेन के दरवाजे पे ताक लगाए बैठे देखते रहोगे उधर, तो फिर जर्नी कैसे एंजॉय करोगे? यस, बैड एक्सपीरियंसेस आल्सो, ऑल ऑफ अस, वी आल्सो, इवन नाउ, इवन एट दिस एज, आई हैव फ्रेंडशिप्स व्हिच डोंट वर्क. दैट्स पार्ट ऑफ लाइफ, यू कांट रन अवे फ्रॉम इट, बट यू डोंट लेट इट अफेक्ट योर कोर. स्टे ट्रू टू योर सेल्फ, स्टे स्ट्रॉन्ग, एंड रिमेंबर योर ब्रेन इज लिसनिंग टू यू. तुम बोलोगे आई एम वीक,
आई कांट स्टैंड अप फॉर माई सेल्फ, एग्जैक्टली वैसा बिहेव करो. यू से यू आर स्ट्रांग. मैंने लास्ट टाइम जब आप अगर से आए थे, आई थिंक यू सेड यू अटेंडेड दैट सेशन, मैंने एक एग्जाम्पल दी थी. व्हेन यू लुक डाउन योर ब्रेन थिंक्स योर फीलिंग लो, यू सिट अपराइट, इट एक्सूज कॉन्फिडेंस. जस्ट दिस स्मॉल लिटिल नॉन वर्बल जेस्चर वो पकड़ता है, तो आप 24/7 उसको अपने बारे में कचरा बोलोगे, कैसे वो अच्छा बिहेव करेगा. स्ट्रेंथ हमारे अंदर से आती है, बाहर से नहीं आती. एंड एक काम करो, अगर से जिम नहीं जाते हो, वेट ट्रेनिंग करो, थोड़ा बॉडी बनाओ, कोई आपको बुली नहीं कर पाएगा. इट हेल्प्स. That happened in between, but yes, I get it. Yeah. Just work on Thank it. Thank you, ma'am. You can do this. Trust me on this. Thanks a lot, ma'am. Thank you.